दोस्तों तो अभी संतन्ना के बच्चे लोग खांसी जीत के आए हैं कोटेक्स से, तो अभी झाली उगा। दोस्तों तो बच्चों का खुशी को देखते हुए हम लोग बच्चों की खुशी के लिए झाली के लिए ये संतन्ना लेके जा रहे हैं झाली उगाने के लिए। उसके बाद में अभी हम लोग उस्मान स्कूल जाएंगे, उसके बाद ईसा भवन, उसके बाद थाना स्कूल जाएंगे, फिर वापस। कल हमारे इस चैनल में बने रहिए। बताओ पकड़ो पकड़ो। हाँ दोस्तों, तो अब हम लोग अभी उस लाइन स्कूल घुसने वाले हैं। इधर लाइन स्कूल, चलो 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 बच्चे आ जाओ।
चलो जयसू करो एक बार जल्दी से। कहाँ हाथे में। चलो एक बार जब हिप हिप करो। हाँ तो हम लोग अभी बिशप आवास सिमडेगा पहुँच चुके हैं। अभी यहाँ घुसेंगे, उसके बाद आगे नाचेंगे हम लोग यहाँ। ठीक से गाना है तब ना होगा। चलो ठीक से गाओ। गाता है बढ़िया से काला कौन कर रहा है प्रेम की बारी में। ठीक है नाचो यहाँ बड़ा एक बार नाचो। चलो एक बार नाचो। बाजा वाला आगे बीच में आओ। कौन है ऐसी कैप्टन? हाँ लो पैसा भी लो, बहुत खुद रहना जाओ। और हमको बुलाओगे हम लोग कैसे देना पोटा पोटा। चलो नारा लगाओ एक बार थोड़ा। चलो गाना गाते गाते चलो।